दोस्तों, अगर आपको भी कानों से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है, जैसे किसी को टिनिटस की बीमारी है या कानों में आवाज से आती है, घंटी सी सुनाई देती है, या दर्द होता है, या कान का बहना या कान का बहरापन आदि ये समस्या है, तो आपको एक एक्सरसाइज और एक एक्यूप्रेशर पॉइंट बताती हूँ, जिसका आप नियमित 2 महीने तक आप इसको करेंगे तो आपको कान की समस्या में काफी इससे आपको फायदा मिलेगा। वो क्या करना है, आपको एक्सरसाइज क्या करनी है, आपको लंबी सांस भरनी है, सांस को रोक के रखना है अंदर, माउथ के अंदर ऐसे लंबी सांस आपने ली, लंबी ब्रीदिंग ली, ऐसे गाल को जब आप फुलाएंगे ना तो आपके कानों की तरफ प्रेशर आएगा, दोनों कानों की तरफ, तो कान के बंद जो भी आपके बंद कान है वो खुलने लग जाएंगे। आप एक बार देख लीजिए। इसके बाद वो जो सांस आपने ली उसको आपने अंदर ही गटक लेनी। ये आपको कम से कम 5 से 7 बार डेली करना है। ये एक्सरसाइज करने के बाद आप एक एक्यूप्रेशर पॉइंट है आपकी, ये लिटिल अंगुली और रिंग फिंगर के जो बीच का यहाँ पे, जहाँ पर लिटिल अंगुली और इसका जो भाग होता है, ऐसे यहाँ पर आपको प्रेशर देना है 5 मिनट तक। ऐसे आप अपने थंब से भी प्रेशर दे सकते हैं इस तरफ। जिनके कानों में दर्द होगा तो यहाँ पर भी दर्द महसूस होगा, आप देख लीजिए। वैसे भी आप चेक कर सकते हैं, कानों की किसी को भी प्रॉब्लम है तो यहाँ पर आप ऐसे करके प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आपको पेन महसूस होगा। तो आप इसको डेली करेंगे, 2 महीने तक आप करके देखिए, कानों की कोई भी समस्या में आपको इससे काफी राहत मिलेगी।